हेलो दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल जीके विद वीके खंडेलवाल पर। और आज का हमारा टॉपिक होगा ह्यूमन हार्ट, यानी कि मानव का जो हृदय है वो किस प्रकार से काम करता है, उसी के बारे में आज का हमारा है वो पूरा टॉपिक होगा। और गारंटी लेते हैं दोस्तों, आज के बाद इस टॉपिक को आपको दोबारा पढ़ना नहीं पड़ेगा, केवल 20 मिनट हमारे साथ देखिएगा। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि ह्यूमन हार्ट का एक भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं हो रहा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि ह्यूमन हार्ट का जो काम होता है वो क्या होता है, ब्लड को पंपिंग करना, यानी अशुद्ध रक्त को लेकर उसे शुद्ध करके और पूरी बॉडी में पहुंचाना। तो वो अशुद्ध रक्त कौन लेकर आता है और शुद्ध रक्त कौन लेकर जाती है वो हम इसमें देखेंगे। तो वो होती है कुछ नलिकाएं जो रुधिर वाहिकाएं होती हैं। तो उन तीन रुधिर वाहिकाओं के बारे में हमें पता होना जरूरी है। तो सबसे पहले तो हम वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो रुधिर वाहिका होती है हमारे शरीर में तीन होती हैं। तो एक नंबर पर होगी वो रुधिर वाहिका होगी दोस्तों आर्टरी, आर्टरीज, ठीक है, जिसे हम धमनियां कहते हैं। और दूसरे नंबर पर होगी वो होगी वेन्स, जिसे हम शिराएं कहते हैं। तीसरे नंबर पर होगी कैपिलरीज, जिसे हम क्या कहते हैं, केशिकाएं। अब इनका हम मेन फंक्शन है वो पढ़ लेंगे। रुधिर केवल इन तीन रुधिर वाहिकाओं द्वारा बहता है। तो एक एक के बारे में हम देखते हैं। तो जो मोस्टली जो दोस्तों जो आर्टरी है, धमनियां होती हैं, इनका काम होता है जो हार्ट है, मानव का हार्ट यानी हार्ट है, हृदय है, उससे ब्लड को बाहर पूरे शरीर में कौन पहुंचाती है, वो पहुंचाती है धमनियां। मेन इसके बारे में यही है। और जो वेन्स होती हैं वो हार्ट के पास क्या होता है दोस्तों, ब्लड को लेकर आती है। उनका मेन काम क्या होता है कि अशुद्ध रक्त यानी CO2 कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त होता है वो ब्लड वो हार्ट के पास लेकर कौन आती है, वेन्स। और जो धमनियां होती हैं वो ऑक्सीजन युक्त ब्लड हार्ट से पूरे शरीर की ओर लेकर जाती है। तो मेन इनके अंदर ये दो काम हो गए कि धमनी का क्या काम है और शिराओं का क्या काम है। शिराएं होती हैं दोस्तों, वो क्या होती हैं, जो भी शिरा होगी दोस्तों वो अशुद्ध रक्त अपने हार्ट के पास लेकर जाएगी और उसे वो शुद्ध करके धमनियों द्वारा पूरे शरीर में कौन पहुंचाएगा, वो पहुंचाएगा धमनियां। उसके बाद होती है केशिकाएं, कैपिलरीज। ये क्या होती हैं दोस्तों, ये छोटी छोटी डक्ट होती हैं। इनका जो व्यास होता है वो 4 से 10 माइक्रोएम होता है। और इनकी जो लेंथ होती है वो सबसे बड़ी होती है 0.3 सेंटीमीटर। तो देखिएगा ये कितनी छोटी है। अगर इसके अंदर अगर रक्ताणु भी जाते हैं दोस्तों तो वो भी आड़ा तिरछा होकर इसके अंदर घुसते हैं। मेन इनका काम क्या होता है, पूरे शरीर में तो हमारी धमनियां और शिराएं एक एक पॉइंट तक तो जा नहीं सकती, तो लाखों की करोड़ों की संख्या में इनका जाल होता है पूरे शरीर के अंदर, जिसे कि हर कोशिकाओं को ऑक्सीजन पहुंचाई जा सके। उसके लिए दोस्तों क्या होता है कि ये शिराएं और धमनियां आगे जाके केशिकाओं में बढ़ जाती हैं। और केशिकाएं ही हैं जो शिराओं के अंदर और धमनियों के अंदर हर पार्ट से शरीर के हर पार्ट से ब्लड को लेकर जाती हैं और लेकर आती हैं। तो वो कौन काम करती हैं, वो केशिकाएं करती हैं। अब इनकी एक से दो और हम देख लेते हैं कि जानकारी के बारे में कि इनके अंदर क्या क्या अलग होता है। तो जो धमनियां होती है दोस्तों उनके अंदर जो ये डक्ट होती है, जो इसकी नली होती है, इसके अंदर व्यास कम होता है शिराओं की अपेक्षा। शिराओं का व्यास ज़्यादा होता है, इनका कम होता है, इसलिए इनके अंदर प्रेशर ज़्यादा होता है, इनके अंदर प्रेशर कम होता है। तो ये तो आपके सामने हो गए तीनों जो रुधिर वाहिका हैं, उनका जो मेन काम है वो आपको पता लग गया होगा कि तीनों रुधिर वाहिकाएं हैं वो ही ब्लड के अंदर हार्ट के अंदर ब्लड लेकर आती हैं और ब्लड लेकर जाती हैं। के सामने हो गया, आप समझ गए। अब हम देखते हैं कि हार्ट की शेप कैसी होती है, हार्ट मिलता कहाँ है, हार्ट का वेट कितना होता है। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि हार्ट की जो वेट होता है वो होता है दोस्तों 300 ग्राम। कितना होता है हार्ट का वेट, 300 ग्राम। और वो मिलता कहाँ पर है, हार्ट मतलब स्थित कहाँ होता है, तो हमारे जो दोनों लंग्स हैं उनके बीच में होता है। जैसे ये हमारे 2 लंग्स हो गए, ये हमारे जो लंग्स हैं, लंग्स यानी कि फेफड़े,
इनके बीच हार्ट होता है। तो वो क्या होता है कि ये जो लेफ्ट वाला फेफड़ा है ये थोड़ा अंदर की और धसा हुआ होता है, जिसे हम कार्डियक नोज कहते हैं। और ये हार्ट है ये कुछ इस प्रकार होता है, ऐसे, मतलब लेफ्ट की तरफ झुका हुआ होता है, लेकिन लेफ्ट में होता है हार्ट। तो अब ये क्या है कि ये कार्डियक नोच बनी हुई होती है फेफड़ा, जो अब आप देखोगे कि जो लेफ्ट वाला फेफड़ा है ये राइट वाले फेफड़े से थोड़ा छोटा होता है, इसीलिए बोलते हैं कि लेफ्ट वाला फेफड़ा छोटा होता है, राइट वाला बड़ा होता है। तो ये जो हार्ट है मानव का, ये ऐसे एक मुट्ठी की संरचना में ऐसे होता है, और ये 80% तो लेफ्ट की ओर झुका हुआ होता है, क्योंकि ये कार्डियक नोच बनाता है 80%, और 20% होता है राइट की तरफ। कभी कभी बोल देते हैं कि किसी मनुष्य में जो हार्ट है वो राइट की तरफ है, लेकिन मनुष्य में हार्ट हमेशा बीच में ही होता है। उसका वेट अगर राइट की तरफ ज़्यादा हो जाता है तो उसे राइट की ओर हम हार्ट को बोल देते हैं। तो अब हम देखते हैं कि इसकी स्थिति कहाँ पर होती है। हमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ये कहाँ पर मिलता है, एक शब्द में बताएं, तो आप कैसे बताओगे? तो अगर आप हिंदी में पूछ लिया जाए तो थोड़ा नाम टफ है, या फिर आपको इंग्लिश में पूछ लिया जाए तो हम इसे कहेंगे मेडिस्टर्नल के अंदर, या आपको इसी नाम को हिंदी में बोल दिया जाए तो हम थोड़ा टफ लगेगा, फुफ्फुस। फुफ्फुस दोस्तों किन्हें कहते हैं? फेफड़ों को। मध्य अवकाश का मतलब होगा दोस्तों बीच। तो ये कहाँ पर मिलता है हमारा मानव का हार्ट? वो मिलता है फुफ्फुस, मध्य अवकाश या मेडिस्टर्नल के अंदर। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देख लेते हैं, ऐसे आपको रिब्स में पूछ लिया जाए, जैसे हमारे यहाँ पर फसलियाँ होती हैं, आपने डायग्राम में देखा भी होगा कि ऐसे मानव में फसलियाँ होती हैं हार्ट के ऊपर, ये चेस्ट के ऊपर। तो यहाँ पर हम दूसरी जो हमारी बोन्स होती है और ये चटवी, इसके बीच के अंदर हार्ट है वो पाया जाता है। तो ये हार्ट के कुछ मेन कुछ फैक्ट थे, वो आपको समझ में आ गए होंगे। अब हम आगे चलेंगे और हार्ट का डायग्राम से देखेंगे। हम हार्ट का डायग्राम बनाते हैं। आपको डायग्राम एकदम सामने आपके दिखाएंगे, क्योंकि अगर आपको डायग्राम आ गया तो समझ लेना कि पूरा आपका हार्ट है वो चैप्टर है वो क्लियर हो गया। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, मनुष्य का जो हार्ट होता है वो 4 चैम्बर का होता है। मैमल्स में 4 चैम्बर का होता है, उभयचरियों में ये होता है 2 चैम्बर का। तो ऐसे आप अलग अलग पढ़ोगे तो आपको पता लग जाएगा। पक्षियों में भी ये 4 चैम्बर का होता है। हार्ट की शेप आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। मान लीजिएगा ये हार्ट है, मानव का हार्ट है, इसके 4 चैम्बर बनाएंगे हम, ये 4 चैम्बर। ऐसे आपको क्या करना है कि इसके 4 चैम्बर बना लेने। तो मानव का हार्ट है वो 4 चैम्बर का मिलता है। सबसे पहले हम क्या है, इन चैम्बरों का नाम दे देते हैं। तो सबसे पहले जो ये है, इसके अंदर मैं पहले बता देता हूँ, ये राइट वाला होगा, ये लेफ्ट वाला। तो ये तो राइट वाली दिशा हो गई, ये मतलब राइट हो गई। तो RIGHT मतलब ये राइट, और इसे हम ओरिकल कहते हैं। और हिंदी में बोलेंगे तो इसे क्या बोलेंगे? राइट को क्या बोलते हैं? दायां आलिंद। ठीक है। और इसी को ये अब लेफ्ट की तरफ है तो इसे क्या बोल देंगे? लेफ्ट ओरिकल, यानी कि बायां आलिंद। आलिंद और निलय का मैं अभी आपको फंक्शन बताऊंगा। अब हम इसे देखते हैं तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं दोस्तों राइट वेंट्रिकल, यानी कि दायां निलय। और इसे हम कहेंगे लेफ्ट वेंट्रिकल, यानी कि बायां निलय। तो ये डायग्राम आपको समझ में आ गया होगा। हमने केवल पहले 4 चैम्बर ही दिए हैं आपको, ताकि आप धीरे धीरे पूरे डायग्राम को समझ सकें। तो ये आपके सामने हो गए 4 चैम्बर। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इसके फंक्शन कैसे हैं। मैं इनके नाम है वो इरेज करूँगा, इसे RA लिख दूंगा, इसे RV लिखूँगा, क्योंकि जगह थोड़ी बचेगी तो फिर क्या करेंगे।
तो सबसे पहले तो मैं इनके नाम मिटा देता हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। यह आपको समझ में आ गया होगा। अब एक बार मैं इनके नाम इरेज कर देता हूँ। अब हम इन्हें शॉर्टकट में लिखेंगे। मैंने इसके नाम इरेज कर दिए हैं। तो ये तो क्या हो गया, ये तो हो गया राइट ओरिकल RA, ये हो गया लेफ्ट ओरिकल, ये हो गया राइट वेंट्रिकल और ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल। तो इससे आप शॉर्टकट से समझ जाना, बाकी मैंने आपको पूरा बता ही दिया है। तो अब इसमें क्या होता है दोस्तों, इसका मेन काम क्या होता है, अनऑक्सीकृत मतलब कार्बन डाइऑक्साइड युक्त जो ब्लड है वो शरीर से लेकर आता है और उसके कार्बन डाइऑक्साइड मिटाकर उसे O2 उसमें संचरित करके, और ये है वो उसे पंप करता है। लेकिन ये काम कौन करता है, ये काम करता है लंग्स, कार्बन डाइऑक्साइड उसका, लेकिन ये आता है इसके थ्रू है और पंपिंग ये करता है। तो ये भी इसका मेन फंक्शन है। ये हम नेक्स्ट पार्ट में लेंगे लंग्स के बारे में। आप इतना ही समझ लीजिएगा कि अशुद्ध रक्त आता है उसे लंग्स से शुद्ध किया जाता है और पंप के जरिए पूरे शरीर में ये पहुंचाता है। मतलब जो हार्ट का काम है वो ये एक ही काम है कि ऑक्सीजन युक्त जो ब्लड है उसको पंप करके पूरे शरीर में पहुंचाना। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर अशुद्ध रक्त आएगा तो यहाँ पर एक नलिका बनी हुई होती है ऐसे, ये नीचे से इसके अंदर अशुद्ध ब्लड जाता है और ये ऊपर से, मतलब हमारी जो बॉडी का पार्ट है इससे ऊपर का जो पार्ट है वो इस नली के थ्रू उसका जो ब्लड है वो आएगा और इससे नीचे का जो पार्ट है इसका इस नली के थ्रू। तो क्या होगा ये दोस्तों, जो ब्लड हार्ट के अंदर लेकर आते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें हम वेन्स कहते हैं, क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड होता है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, इसे तो हम सुपीरियर वेना कावा कहते हैं, या हिंदी में बोले तो उर्दू है महाशिरा इसलिए कह दिया क्योंकि लगभग पूरी बॉडी का जो अशुद्ध ब्लड है दोस्तों वो यही एक शिरा लेकर आती है। इसीलिए क्या होती है, वेन्स अशुद्ध ब्लड को लेकर आती हैं और सबसे बड़ी कौन सी शिरा है ये, इसीलिए हम इसे महाशिरा या सुपीरियर वेना कावा भी कह देते हैं। और इसे हम कहते हैं निमन महाशिरा या। तो ये क्या है, ये जो बॉडी के नीचे का पार्ट है उसका जो अशुद्ध रक्त है वो इसके थ्रू आएगा और ऊपर का है वो इसके थ्रू। अब हमने इतना ही देखा है अभी तक, इसके बाद हम आगे चलते हैं। तो उसके बाद हम देखते हैं जो हमारा जो राइट ओरिकल है, यानी कि जो ये है दायां नील आलिंद, इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पर दोस्तों एक नली होती है जो कि ऊपर की ओर जाई रहती है, ये ऐसे इस प्रकार से होती है। ये यहाँ पर खुलती है, कहाँ पर खुलती है, ये खुलती है दोस्तों, ये देखिएगा राइट वेंट्रिकल यानी जो राइट नीले है उसके अंदर खुलती है। और यहाँ पर एक कपाट पाया जाता है आलिंद और नीले के बीच में, ये कुछ इस प्रकार का ये कपाट होता है। ये कपाट कुछ इस प्रकार का होता है दोस्तों। ये देखिएगा, ऐसे प्रेशर पड़ेगा तो ये बंद हो जाएगा, ऐसे कर पड़ेगा तो ये खुल जाएगा। तो यहाँ पर जब अशुद्ध ब्लड आता है तो इसका प्रेशर जब इसके अंदर पड़ता है तो ये खुल जाता है और जो अशुद्ध ब्लड है वो सारा यहाँ पर आलिंद से, मतलब ये आलिंद है ओरिकल है, वो नीले के अंदर आ जाता है। इसे हम नीले कहते हैं, ये आलिंद है। मतलब जो नीले का है ये जो कपाट होता है, जिसका नाम दोस्तों कपाट का नाम भी मैं बता देता हूँ आपको, इसे हम ट्राइकस्पिड कहते हैं। तो इस कपाट के थ्रू क्या होता है, जो ब्लड है वो दोस्तों वो नीचे की ओर यानी नीले के अंदर आकर भरने लग जाता है। तो तब इसके अंदर ब्लड आया तो इसका जो 75% ब्लड है वो दोस्तों इसका संकुचन नहीं होता, ये संकुचित होता है उससे पहले ही इसके अंदर आ जाता है और 25% संकुचन के बाद इसके अंदर आता है। तो जैसे ही ये संकुचित होगा दोस्तों, ये ऐसे संकुचित होगा तो क्या होगा कि ये ब्लड है ये ऊपर की ओर चला जाएगा। ये ब्लड ऊपर की ओर कैसे जाएगा, यहाँ पर अर्धचंद्राकार एक कपाट होता है दोस्तों। तो जैसे ही ये ब्लड ऊपर जाएगा तो ये कपाट ऐसे हो जाएगा, तो ये ब्लड तो चला जाएगा लेकिन वापस आएगा तो ये क्या होगा, यहाँ सी टाइप का होता है
तो ये यहाँ पर इसे ब्लॉक कर देगा, तो इसके अंदर ब्लड जाएगा। तो ये क्या होगा, ये जैसे इस ट्राइकस्पिड से ब्लड आ गया, अब क्या होगा, ट्राइकस्पिड ऐसे है, जैसे ब्लड ऊपर की ओर प्रेशर मारेगा तो वो लॉक हो जाएगा। तो ये वोल्व है, ये तो लॉक हो जाएगा ऐसे, और जो ब्लड है वो यहाँ से चला जाएगा लंग्स की तरफ। ये ब्लड कहाँ जाएंगे, लंग्स। ये ब्लड है, ये ऑक्सीजन, इसके अंदर ऑक्सीजन नहीं दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये अशुद्ध ब्लड है। तो यहाँ पर ये जैसे ही जाएगा इसके अंदर ऑक्सीजन मिल जाएगी, और कार्बन डाइऑक्साइड है वो इसे बाहर काट देगा, निकाल देगा। ये काम होता है लंग्स का, वो हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे किस प्रकार से निकालता है। लेकिन ये आपको एक तरफ का, मतलब ये यहाँ पर ये अशुद्ध रक्त है, तो इस तरफ का आपको समझ में आ गया होगा। और जो लंग्स के पास ब्लड को लेकर जाती है, तो आपको मैंने बताया था जो शरीर हार्ट से बाहर ब्लड को लेकर जाएंगे वो कौन सी आर्टरी, वो कौन सी वाहिका होंगे, रुधिर वाहिका। तो दोस्तों आपको पता है कि वो धमनियाँ होती हैं। तो इसे लंग्स को क्या कहते हैं, प्लूमनरी। तो आप इसे प्लूमनरी आर्टरीज या फिर ट्रंक, प्लूमनरी ट्रंक, या आप इसे फुफ्फुसीय क्या कहेंगे। ये अब क्या करता है दोस्तों, ये शरीर से बाहर लेकर जा रही है, तो क्या ये धमनी के रूप में आएगी, ये क्या हो गई, फुफ्फुसीय धमनी। क्योंकि ये जो ब्लड है वो बाहर जा रहा हार्ट से, तो वो काम मेनली वो काम कौन करती है, धमनियाँ करती हैं, इनकी यही डेफिनेशन है। अब क्या हो गया दोस्तों, लंग्स से क्या होगा, चार नली के रूप में वो जो ब्लड है वो यहाँ पर आएगा। मैं आपको एक नली के अंदर दिखा रहा हूँ, ये चार नलियों के रूप में यहाँ पर आता है, ऐसे ये आया। ये ब्लड है, ये क्या होगा, प्योर ब्लड होकर अब क्या आया यहाँ पर, कौन से, ये क्या है, ये आलिंद है, लेकिन ये कौन सा आलिंद है, बायालिंद है, बायां यानी कि लेफ्ट ओरिकल। तो बायालिंद में जैसे ही प्योर ब्लड आया दोस्तों, इसके अंदर क्या होता है, प्योर ब्लड आता है, और यहाँ पर भी एक वाल मिलता है जिसे हम क्या कहते हैं, बाइकस्पिड, पिट, या हिंदी में आप इसे कह सकते हैं द्विलन कपाट, क्योंकि ये वॉल्व होते हैं दोस्तों। इसे हम क्या कह सकते हैं, ट्राइकस्पिड को त्रिवलन कपाट, या इसे हम ट्राइकस्पिड वॉल्व कह सकते हैं, और इसे हम बाइकस्पिड। तो ये क्या है कि लंग से ऑक्सीजन युक्त क्या है, ब्लड है, वो हमारे शरीर के अंदर अब जो लेफ्ट ओरिकल है उसके अंदर आ चुका है। अब इसके अंदर क्या होगा, जैसे ये भरेगा और ये नीचे की ओर आएगा, यानी कि ये आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में। तो आपको पता है कि इसके अंदर इसकी जो ये बाहर की स्ट्रक्चर है, इसकी जो मसल्स हैं वो मोर पावरफुल होती हैं। इसके अंदर परकुशन यानी कि सिस्टोल है वो ज़्यादा होता है। तो इसके अंदर दोस्तों क्या होगा, जैसे ब्लड इसके अंदर आया तो यहाँ पर भी एक डक्ट होती है दोस्तों, एक नली होती है जो बाहर की ओर जा रही होती है, ऐसे ये नली है जो बाहर की ओर जा रही है, जिसे क्या है कि पूरा का पूरा शुद्ध रक्त, यानी ये ऑक्सीजन वाला रक्त है, और ये यहाँ पर पहले ये बाइकस्पिड खुलेगा और ये नीचे आएगा और इसमें संकुचन होगा। तो ये जो प्योर ब्लड है वो हमारा पूरा शरीर का प्योर ब्लड बाहर लेकर कई यहाँ पर 2-3 हिस्सों में ये यहाँ पर बट जाती है, जिसे हम महाधमनी कहते हैं। महाधमनी यानी कि ये लेफ्ट और राइट के अंदर बटती है। तो जो सबसे बड़ी होती है दोस्तों वो होती है हमारी लेफ्ट अरोटा, यानी सबसे बड़ी हमारी धमनी होती है लेफ्ट अरोटा महाधमनी, जिसे हम महाधमनी कहते हैं। महाधमनी इसलिए कहते हैं कि जो हमारे पूरी बॉडी में जो शुद्ध रक्त है उसका जो प्रसारण करती है
वो ये महाधमनी द्वारा ही होता है। तो मेनली ये फंक्शन होता है हार्ट के। तो इसमें आपने समझा हो कि हार्ट का तो मेन फंक्शन क्या है, इम्प्योर ब्लड को लेना, उसे प्योर करके फिर से शरीर के अंदर पहुंचाना और इम्प्योर ब्लड को शरीर से लेकर आना। तो ये तो हो गया हमारे सामने हार्ट का स्ट्रक्चर और हार्ट के जो मेन फंक्शन है वो क्या क्या काम करते हैं। अब मैं आपको इतना बताया है कि बॉडी के ऊपर का जो पार्ट होता है उसका जो ब्लड है वो क्या है कि ऊर्ध्वाधर महाशिरा से आता है और जो नीचे का वो निम्न महाशिरा से आता है और पूरे शरीर को महाधमनी क्या करती है कि प्योर ब्लड देती है। लेकिन दोस्तों जो इसकी जो सेल्स होती हैं, जो इसकी कोशिकाएं होती हैं, इसके जो ऊतक होते हैं उनको है वो महाधमनी वो ऑक्सीजन युक्त ब्लड नहीं देती है। उसके लिए आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ, उसके लिए अलग से होता है कोरोनरी आर्टरी। कोरोनरी आर्टरीज पाई जाती है जिसके थ्रू दोस्तों क्या होता है कि जो ब्लड जो ये जो सेल्स होती हैं हार्ट की उसके अंदर का जो ब्लड है शुद्ध ब्लड वो इन्हीं के थ्रू जाता है और जो कोरोनरी आर्टरीज हैं उनके थ्रू वो आता है। तो मैं आपको फिर से एक क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम में अलग से कि जो ब्लड है, क्योंकि ये सॉरी दोस्तों जो हार्ट है जो इसकी मसल्स हैं उनको शक्ति कौन देता है, उनको ऑक्सीजन युक्त ब्लड कौन लेकर जाता है, तो वो कोरोनरी आर्टरीज होगी, न कि महाधमनी उसके अंदर ब्लड का संचार करती है। और बाकी पूरे शरीर में ब्लड का संचार कौन करती है, महाधमनी करती है। लेकिन ये जो कोरोनरी आर्टरी है वो ब्लड को, जो हार्ट है उसकी कोशिकाओं को ऑक्सीजन कौन देती है, वो कोरोनरी देती है। तो ये भी आपका एक क्लियर हो गया। ये परीक्षा में एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। एक क्वेश्चन यहाँ पर ये बन सकता है, मेन जो शिराएं होती हैं उनका काम क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड को पहुँचाना शरीर के अंदर। लेकिन यहाँ पर देखेंगे एक ऐसी शिरा है फुफ्फुसीय शिरा, ये क्या है फुफ्फुसीय शिरा, ये इसे हम कह सकते हैं फुफ्फुसीय शिरा। तो ये क्या है कि ये प्योर ब्लड लेकर हमारे शरीर के अंदर आ रही है। तो वो कौन सी शिरा हो गई, वो प्लूमिनरी वेन्स भी कह सकते हैं या फुफ्फुसीय शिरा, जो कि शिराओं के विपरीत कार्य करती है। तो वो ये हो गई। और आर्टरीज का काम होता है वो होता है दोस्तों प्योर ब्लड को बाहर लेकर जाना। लेकिन यहाँ पर फुफ्फुसीय आर्टरीज यानी कि फुफ्फुसीय धमनी ऐसी है जो इम्प्योर ब्लड को लंग्स की तरफ लेकर जाती है। तो ये दो अपवाद हैं, इससे आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके बाद हम देखते हैं कि हार्ट है वो यहाँ से, मैं आपको बता देता हूँ, एक बार थोड़ा इनको रफ करते हैं आपको समझाने के लिए। जो हार्ट है वो ये जो मसल्स होती हैं इधर, ये लेफ्ट की तरफ कुछ मोटी होती हैं, यानी कि जो राइट है उससे ये जो राइट पार्ट है इसे 3 गुना ये लेफ्ट वाली मोटी होती हैं। वो इसलिए होती हैं क्योंकि दोस्तों इसे पंप करते हैं तो सबसे ज़्यादा घर्षण इधर की ओर लगता है, सबसे ज़्यादा संकुचन यानी सिस्टोल यहीं पर होता है जिससे दबाव बनता है। इसलिए ये मसल्स है वो मोटी पाई जाती है ताकि पूरे शरीर में ब्लड को यहाँ से पंप करके पहुँचाया जा सके। तो इसकी जो 3 लेयर होती हैं वो भी हमसे कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। तो सबसे जो ऊपर की लेयर होती है इसे हम कहते हैं कार्डियम, ये ऊपर वाले लेयर होती है। और इसके जो बीच में होती है उसे हम कहते हैं मियोकार्डियम, और जो नीचे की तरफ होती है उसे हम कहते हैं एंडोकार्डियम। तो इसकी जो हार्ट की जो लेयर होती हैं 3, जो इसकी जो मसल्स होती हैं, तो इनके बारे में भी हमसे पूछ लिया जाता है। और एक मैं आपको और बता देता हूँ, ये चारों तरफ से दोस्तों ऐसे एक आवरण के अंदर क्या होता है, कवर होता है एक आवरण के, तो उसे हम कहते हैं दोस्तों पेरिकार्डियम। ये पेरिकार्डियम आवरण के अंदर होता है, ये दो परतों से मिलकर बना हुआ होता है पेरिकार्डियम। और इसके बीच में क्या होता है दोस्तों, कुछ फ्लूइड भरा हुआ होता है, फ्लूइड जिसे हम कहते हैं कार्डियक फ्लूइड। तो ये दोस्तों क्या काम करता है, जैसे ये संकुचन प्रकुचन करता है
जैसे डायस्टोल और सिस्टोल की क्रिया करता है, तो क्या है कि इसके बीच में तो घर्षण पैदा ना हो, इसलिए ये फ्लूइड है वो इसके अंदर पाया जाता है। तो ये तो हो गए लंग्स के सॉरी दोस्तों, हार्ट के मेन फंक्शन, उसकी जो शेप है वो किस प्रकार की, वो कहाँ पर कवर होता है, वो सब हमने इसके अंदर बता दिया है। अब आपके सामने कुछ एक दो क्वेश्चंस और बनते हैं इससे, वो मैं चलिए आपको बताता हूँ। देखिएगा दोस्तों, हमसे पूछ लिया जाता है कि जो हार्ट है उसकी फर्स्ट साउंड कौन सी होती है, सेकंड साउंड कौन सी होती है। तो साउंड के बारे में हम आपको बताएंगे कि साउंड क्या होती है। तो कार्डियक जो साउंड, इसे हम बोलते हैं कार्डियक साउंड। तो कार्डियक साउंड के अंदर क्या होता है दोस्तों, मैं आपको एक चीज़ बताने भूल गया। इसके अंदर दोस्तों ये अर्धचंद्राकार यानी सेमिलुनर कपाट पाए जाते हैं, यानी सेमिलुनर वॉल्व पाए जाते हैं, जो कि ऊपर की ओर प्रेशर लगने पर ये क्या होते हैं, खुल जाते हैं और नीचे की ओर ये बंद हो जाते हैं। तो ये क्या होते हैं, ये धमनियाँ होती है उसके अंदर। तो ये केवल धमनी के अंदर यहाँ ही मिलेगा। ये जो धमनियाँ हैं जो बाहर लेकर जा रही है उसमें एक एक ही मिलता है यहाँ पर स्टार्टिंग में, लेकिन शिराओं में जगह जगह पर ये कपाट पाए जाते हैं, ताकि जो रुधिर है उसका जो संचार है वो विपरीत दिशा में न हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो फर्स्ट साउंड होती है हार्ट की, उसे हम कहते हैं लब, LUBB, लब। लब कैसे होता है दोस्तों, ये तो हमारा ट्राइकस्पिड है, ये ट्राइकस्पिड वॉल्व है, और ये हमने बताया है कि बाइकस्पिड यानी त्रिवलन और द्विवलन, ये दोनों वॉल्व हैं दोस्तों। इनके जो बंद होने की आवाज़ है वो लब की होती है, जिसे हम फर्स्ट साउंड कहते हैं। और इसी प्रकार इसकी जो सेकंड साउंड होती है दोस्तों, जो कार्डियक साउंड होती है, जो दिल की जो दूसरी साउंड या दूसरी आवाज़ आती है, वो कौन सी आती है, जो ये अर्धचंद्राकार ये वॉल्व हैं तब ये बंद होते हैं दोस्तों, तो हमारी दूसरी साउंड बनती है जिसे हम कहते हैं डब। और आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स के गले में वो एक स्टेथोस्कोप होता है, जिससे वो हमारी जांच करता है हार्ट पे वो रख के, तो वो यही देखता है कि साउंड है वो सही आ रही है क्या। तो ये अगर दोनों वॉल्व सही तरीके से काम कर रहे होंगे तो वो सही खुल और बंद हो रहे होंगे, तो साउंड है वो लब डब की आएगी, लब डब लब डब। लेकिन अगर वो ख़राब है तो दोस्तों मार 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 ऐसी साउंड यहाँ पर हमें स्टेथोस्कोप के अंदर सुनाई दी जाती है। तो सबसे पहले क्या है कि डॉक्टर यही देख लेता है कि हमारे हार्ट के अंदर तो कुछ गड़बड़ी नहीं है, इसलिए वो सबसे पहले स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल करता है। उसके बाद आप क्या और मैं लेकर चलता हूँ आपको, क्या पूछ लिया जाता है, एक पूछ लिया जाता है दोस्तों, इसके अंदर पूछ लिया जाता है कार्डियक साइकिल। जो हार्ट है उसका हृदय स्पंदन यानी हृदय का जो चक्कर है वो किस प्रकार होता है, तो पूरा एक बार ब्लड आना और उसे बाहर करना, उसे हम कहते हैं कार्डियक साइकिल। और ये 0.8 सेकेंड में टोटल होता है, 0.1 सेकेंड में ये कार्डियक साइकिल है वो पूर्णतः हो जाता है। हम देखते हैं कि जो हमारा जो ओरिकल है, राइट ओरिकल, हम इसे शॉर्ट में लिखेंगे यानी दाया आलिंद और दाया निलय, और ये है राइट वेंट्रिकल। तो इसके अंदर दोस्तों कितना टाइम लगता है, 0.7 सेकेंड लगती है, और इसके अंदर 0.1 सेकेंड लगती है। मतलब ये 0.7 सेकेंड तो डायस्टोल और 0.1 सेकेंड ये होता है सिस्टोल। मैं आपको हिंदी में बता देता हूँ दोस्तों, ये डायस्टोल का होता है विश्रांत अवस्था, मतलब इसके अंदर परकुचन उस दिशा में नहीं होता, और इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर परकुचन होता है। तो ये तो हो गया टोटल 8 सेकंड का, और इसी के पैरेलल ये तो हो गया राइट का, लेफ्ट के अंदर भी ये चलता रहता है। अगर यही लेफ्ट ओरिकल जैसे हम देखते हैं, ये होता है लेफ्ट ओरिकल, ये चलता है 0.3 सेकेंड, और ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, ये 0.5 सेकेंड। इसके अंदर क्या होता है 0.3 सेकेंड तो डायस्टोल चलता है, यानी ये विश्रांत अवस्था में होता है।
और 0.5 सेकंड होता है ये सिस्टोल, यानी परकुचन करता है। तो ये इसका साइकिल है, ये दोनों पैरेलल चलते हैं, इसलिए 0.8 सेकंड में एक हार्डियक जो एक्टिविटी है वो हो जाती है। मतलब एक बार ब्लड आकर वापस इसे पंप कर देता है, एक पंपिंग हो जाती है। वो कितनी देर में होती है? वो 0.8 सेकंड में होती है। ये इसका कार्डियक साइकिल है दोस्तों, किस प्रकार से होती है ये आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि 0.7 सेकंड तक विश्रांत रहता है, मतलब इसके अंदर ब्लड आकर भरता रहता है, इसके अंदर कोई परकुचन नहीं होता है। 0.7 सेकंड में लगभग ऑटोमेटिक बिना परकुचन के ही ये ब्लड है वो आलिन से नीले के अंदर चला जाता है। और 1 सेकंड इसका परकुचन होता है, तो क्या है कि ये ऊपर की ओर इसे पंप करता है और फुफ्फुसिए में भेज देता है। इसे ज़्यादा दूर भेजना नहीं होता है, इसलिए लंग्स नज़दीक होते हैं इसके साइड में। तो क्या करता है ये जल्दी से 1 सेकंड ये परकुचन से लंग्स के अंदर ब्लड चला जाता है। लेकिन तभी क्या होता है जब ब्लड आता है तो दोस्तों फेफड़े से जब ब्लड आता है तो 3 सेकंड तक तो ये विश्राम रहता है, विषेत अवस्था में रहता है, तब तक इसके अंदर ब्लड आकर रहता है। लेकिन 5 सेकंड तक ये परकुचन करता है। परकुचन इसलिए करता है क्योंकि इसे ब्लड पूरे शरीर के अंदर पहुंचाना पड़ता है। तो सबसे ज़्यादा परकुचन कहाँ पर होता है? ये यहाँ पर होता है, जो लेफ्ट वाला नीले है इसके अंदर, जिससे कि पूरे शरीर के अंदर इतनी स्पीड दे दी जाए ताकि पंप करके ताकि पूरे शरीर में ब्लड है वो पहुँच जाए। तो ये हो गया दोस्तों इसका कार्डियक साइकिल। तो आपको लगता है आपको समझ में आया होगा। अब हम आपको एक मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ बताना है, वो भूल गए दोस्तों। अब हम आपको एक बार एक चीज़ और बताते हैं। जो हमारी जो ये ऊर्ध्वाधर महाशिरा आ रही है, जो ये जो लेफ्ट वाली है ये ऐसे, इसके ऊपर SAN यानी एक विद्युत विभव उत्पन्न करने वाला एक वो पाया जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है सिनु आर्टरीज नोड। दोस्तों ये क्या है कि दिल के अंदर जो हार्ट है उसके अंदर विद्युत विभव उत्पन्न करता है, जो कि क्या है ऐसे नोड के जो कि 60 सेकंड में लगभग 72 बार ये विद्युत विभव को उत्पन्न करता है। तो जिसे हम ऐसे नोड कहते हैं और इसे सिनु आर्टरीज नोड्स कहते हैं। हमसे इसकी यही पूछ लिया जाता है कि ये कहाँ पर होता है। तो ये दोस्तों देखिएगा कि महाशिरा है, सुपीरियर वेना कावा, उसी के ऊपर ये है पाया जाता है। ये राइट आलिंद के अंदर यानी राइट ओरिकल के अंदर यानी कि दायां आलिंद के अंदर ये है पाया जाता है। तो इसी से हम देखते हैं कि हमारी दिल की धड़कन है वो इसी से बनती है। तो ये 60 सेकंड में कितनी होती है वो। तो दोस्तों आपने देख लिया कि आर्टरीज, वेन्स, कैपिलरीज, ये महाशिरा और फुफ्फुसिए महाशिरा, आयोटा क्या होती है, सुपीरियर वेना कावा क्या होती है, ये हार्ट के चैप्टर में आपने पूरा पढ़ लिया है। और जो हार्ट है उसके मेन क्वेश्चन जो बनते हैं वो आपने पूरे देख लिए हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना।